Good morning, students. Good morning, sixth standard. Today we are going to learn lesson number one, our social life of civics. Okay. आज हम civics पढ़ेंगे. Civics का lesson number one and that is our social life. Okay. Keep a pencil in your hand. Take out your books. Keep a pencil in your hand for marking. Clear? Okay. In this lesson, we are going to study about, see on the blackboard, feel the need for society, social nature of man, our development, and what is meant by society. Okay, we have to discuss on these four points. Let us see one by one. In the fifth standard, you have learned about the evolution of man. What do you mean by evolution? Evolution means the gradual process of change and development. Means how the human being, how the process of changes and development of human being. Okay, it tells us that our present social life has taken shape through a process of evolution over thousands of years. What they say? They say that it tells us our present social life, यानी हमारा आज का जीवन कैसा है, has taken shape. Shape means to start or to start to develop. यानी किस तरह से हमारा development हुआ है, वो जो process है shaping की, वो जो stages है उसके बारे में हमें बताया गया है ना, of evolution over thousands of years ago. Man has moved from a nomadic stage to a settled social life. पहले कैसे था, nomadic stage means what? wandering, roaming, moving, एक जगह से दूसरे जगह जाना है ना, in search of food and shelter. Okay, why did man feel the need for society? A stable and secure community life is necessary for the development of the individual as well as society. What they said, a stable and secure. Stable means sthir and secure means सुरक्षित. ओके, कम्युनिटी मीन्स समाज. अ स्टेबल एंड सिक्योर कम्युनिटी लाइफ इज नेसेसरी फॉर द डेवलपमेंट ऑफ द इंडिविजुअल एज वेल एज सोसाइटी. किसी एक व्यक्ति के लिए या समाज के लिए कैसी लाइफ चाहिए, स्थिर एंड सुरक्षित, सिक्योर. ओके, इन द नोमैडिक स्टेज में क्या होता था, मैन डिड नॉट हैव दिस स्टेबिलिटी एंड सिक्योरिटी, है ना, उसे क्या नहीं मिली, स्टेबिलिटी एंड सिक्योरिटी. When man realized that living in a group provides security, people came together to develop an organized way of living. क्या हुआ, जब मनुष्य को पता चला, when man realized, जब समझ में आया that living in a group, जब हम group में रहते हैं, it provides security, तो हमें क्या मिलती है, सुरक्षितता मिलती है. And people came together to develop an organized way of life. और फिर लोगों ने क्या शुरू किया, united, इकट्ठा होना शुरू किया. They unified and living. This was one of the main motivation for the creation of society. ये क्या है, motivation है किस बात के लिए, for the creation of society. Okay, living in society, man felt the need for rules to help with smooth functioning of day-to-day matters. अगर वो समाज society में रहता है तो उसके लिए भी उसे क्या चाहिए, कुछ rules और regulation चाहिए, है ना. इट गेव राइज टू conventions. कन्वेंशन मीन्स कस्टम, बिलीव. ओके, प्रैक्टिस, ट्रेडिशन, परंपरा, एथिक्स. एथिक्स मीन्स मॉरल्स एंड मैनर्स एंड वैल्यूज, रूल्स एंड लॉस. मैन्स लाइफ इन सोसाइटी बिकेम मोर ऑर्गेनाइज एंड स्टेबल. जब वो सोसाइटी में रहने लगा तो उसकी लाइफ कैसे बन गई, ऑर्गेनाइज एंड स्टेबल. ओके, द सोशल नेचर ऑफ मैन. नाउ सी, मैन इज अ सोशल बाय नेचर. We all basically like to live with one another, in each other's company and with people around us. हमें सबके साथ रहना अच्छा लगता है, है ना? Living with people not only makes us happy, it is our need. We have many needs. Food, clothing, need यानी जरूरत, गरज. We have many needs. Food, shelter, clothing are our physical needs. These are our basic needs. Food, clothing, shelter, अन्न, वस्त्र, निवारा. Once these are satisfied, man gets a sense of stability, but that is not enough. जब ये जरूरतें हमारी पूरी हो जाती है तो man gets sense of stability, तो ऐसे लगता है मनुष्य को कि वो क्या हो गया है, स्थिर हो गया है, उसे स्टेबिलिटी मिल गई.
लेकिन उतना ही जरूरी नहीं है. वी ऑल्सो हैव सम इमोशनल एंड फिजिकल नीड्स. हमारी और भी कुछ जरूरत है, मीन्स फिजिकल सॉरी इमोशनल एंड साइकोलॉजिकल. फॉर एग्जाम्पल टू फील सिक्योर इज एन इमोशनल नीड. सिक्योर होना ये क्या है, हमारी भावनिक गरज है ना. वेन वी आर हैप्पी वी विश टू शेयर अवर हैप्पीनेस विद अदर्स. जब हम खुश होते हैं तो हमारा हैप्पीनेस हम क्या करते हैं, शेयर करते हैं. सिमिलरली वेन वी आर सैड वी विश टू हैव समबडी विद अस. वी लाइक द कंपेनियनशिप ऑफ अवर फैमिली मेंबर्स रिलेटिव्स एंड फ्रेंड्स. राइट, हमें किसकी जरूरत रहती है, फ्रेंड्स रिलेटिव्स कंपेनियंस. ओके, दिस फीलिंग रिफ्लेक्ट अवर सोशल नेचर. नाउ यू नो दैट फूड क्लोथिंग शेल्टर एजुकेशन एंड हेल्थ आर अवर बेसिक नीड्स. फूड क्लोथिंग फूड क्लोथ्स मीन्स अन्न वस्त्र निवार एजुकेशन यानी शिक्षण एंड हेल्थ आर अवर बेसिक नीड्स. ड्यू टू द लेबर एंड स्किल्स ऑफ पीपल इन द सोसाइटी अ वेराइटी ऑफ आर्टिकल्स आर प्रोड्यूस. एजुकेशन एंड हेल्थ रिलेटेड सर्विसेज एंड फैसिलिटीज अलाउज अस टू लिव विद डिग्निटी. See what they say that due to the labor and skill, labor means hard work and skills of people, skill means kala kaushalya in the society, a variety of articles are produced. The bahut sundar sundar articles yani objects ki nirmiti hoti hai. Education and health related services and facilities, education yani पता है आपको शिक्षण एंड हेल्थ रिलेटेड जो सर्विसेज होते हैं एंड फैसिलिटीज जो होती है अलाउ हस यानी परमिशन गिव परमिशन टू लिव विद डिग्निटी. हम कैसे आराम से रह सकते हैं, है ना, एक दूसरे का सम्मान भी कर सकते सम्मान के साथ जिंदगी जी सकते हैं. ऑल दिस इज मेड अवेलेबल इन सोसाइटी. अ वेराइटी ऑफ इंडस्ट्रीज एंड ऑक्यूपेशंस हेल्प टू फुलफिल अवर नीड्स. इंडस्ट्रीज एंड ऑक्यूपेशंस है ना, उद्योग और व्यवसाय. फॉर एग्जाम्पल वी नीड बुक्स फॉर स्टडिंग एंड पेपर फॉर बुक्स. This is why, that is why occupations like manufacturing paper, printing, book binding, etc. also develop. See what they gave us as example. An example. Let us see. We need books for studying. हमें पढ़ने के लिए किसकी जरूरत होती है, books की. And that is books for and paper for books. और books तैयार करने के लिए क्या चाहिए हमें, पेपर चाहिए. दैट इज वाई ऑक्यूपेशन लाइक मैन्युफैक्चरिंग पेपर. तो फिर कौन से व्यवसाय को चालना मिली है, मैन्युफैक्चरिंग पेपर प्रिंटिंग छपाई बुक बाइंडिंग एक्सेट्रा ऑल्सो डेवलप. मेनी पीपल कॉन्ट्रीब्यूट टू दिस प्रोसेस. बहुत सारे लोगों का योगदान रहता है इस प्रोसेस में. दस द वेराइटी ऑफ ऑक्यूपेशन इन द सोसाइटी हेल्प अस इन फुलफिलिंग अवर नीड्स. इसलिए ऐसे कई ऑक्यूपेशन है जिसकी जो हमारी जरूरतें क्या करते हैं, पूरी करते हैं. जैसे दिवाली में हमें क्या लगती है, बंटी लगती है, दिए लगते हैं. तो वो काम कौन कर, वो काम किसे मिलता है, कुम्हार को मिलता है. या गणेशोत्सव रहता है, गणेशोत्सव में तो बहुत सारे लोगों को काम मिलता है. जैसे गणपति की मूर्ति बनाते हैं यानी कुम्हार को काम मिल गया. उसके बाद में लाइटिंग रहती है ना, मंडप वाले को काम मिल गया. मंडप यानी बहुत सारे ऐसे मिठाई वाले हैं, प्रसाद चढ़ाते हैं, ऐसे बहुत सारे लोग हैं जो जिनकी वजह से हमारी जिंदगी जो है वो और सुंदर बन जाती है ना. Thus the variety of occupations in the society help us in fulfilling our needs. This also leads to the development of our skills and capabilities. और इस और हम ये व्यवसाय यानी occupations से क्या होता है, हमें जो स्किल्स है यानी और हमें जो कैपेबिलिटी है लोगों के सामने आती है. अवर बेसिक नीड्स आर फुलफिल्ड इन सोसाइटी. वी डिपेंड ऑन ईच अदर फॉर अवर इमोशनल नीड्स सच एज सिक्योरिटी एप्रिसिएशन प्रेज एंड सपोर्ट एक्सेट्रा. और हमारे इमोशनल देखो इमोशनल नीड्स कौन सी है, सिक्योरिटी सुरक्षितता एप्रिसिएशन. एप्रिसिएशन यानी क्या, एक्सेप्ट करना, देन प्रेज तारीफ करना और सपोर्ट करना किसी अगर कुछ कोई अच्छा काम करता है तो, है ना. दस अवर लाइफ इन सोसाइटी इज इंटरडिपेंडेंट. इस तरह से हमारी जो लाइफ है वो क्या है, एक दूसरे के ऊपर निर्भर है. सारा का सारा काम हमने घर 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 भले ही बनाया हो सोसाइटी में, लेकिन पूरा का पूरा काम हम कर सकते हैं क्या, नो इट्स नॉट पॉसिबल. हमें बहुत सारे कामों के लिए दूसरे के ऊपर निर्भर रहना ही पड़ता है. राइट, नाउ अवर डेवलपमेंट. एवरी पर्सन इज बॉर्न विद सम क्वालिटीज एंड कैपेबिलिटीज. हर एक व्यक्ति में क्या है, कुछ ना कुछ क्वालिटी है या कैपेबिलिटी है. कैपेबिलिटी यानी क्षमता. बट दे आर डॉर्मेंट. लेकिन वो कैसे रहते हैं, इनएक्टिव रहते हैं या पैसिव रहते हैं, डॉर्मेंट. हाँ,
दे डेवलप इन अ सोसाइटी, लेकिन अगर उनको चालना मिले तो वो चालना कहाँ मिल सकती है, समाज में मिल सकती है, और उनकी वो जो स्किल है वो डेवलप हो सकती है. वी यूज लैंग्वेज टू कम्युनिकेट विथ वन अनदर, बट वी कैनॉट डू सो एट बर्थ. वी लर्न लैंग्वेज ग्रेजुअली. अवर फर्स्ट लैंग्वेज इज द वन दैट इज स्पोकन एट होम. हमें हम जब बोलना सीखते हैं, जब हम पैदा होते हैं, बाय बर्थ ये हमें नहीं आता है, लेकिन ये हम धीरे धीरे क्या जो लैंग्वेज है वो सीखते हैं, है ना. कहाँ सीखते हैं? घर में ही. If our neighbors speak different language, we pick up those too. अगर हमारे neighbors हैं, वो कोई दूसरी language में बात करते हैं, तो वो भी हम pick up कर लेते हैं. Schools also provide opportunities to learn different languages. We also have the capacity to think independently. हम स्वतंत्र व्यक्ति हैं, तो स्वतंत्र सोच विचार thinking भी हमारा अलग ही होगा, है ना. For example, when all the students in a class are given the same topic for an essay, why is it that no टू एसेज आर द सेम. जब क्लास में सबको ऐसे कॉम्पिटिशन के लिए जब ऐसे दिया जाता है लिखने के लिए, तो सबके ऐसे सेम रहते हैं क्या? नहीं. वाई? ड्यू टू थिंकिंग कैपेसिटी और थिंकिंग पावर और नॉलेज ऑल्सो. इट इज बिकॉज द थॉट प्रोसेस इन ईच इज डिफरेंट. सोसाइटी हेल्प्स इन द डेवलपमेंट ऑफ अवर इमोशनल कैपेबिलिटीज एंड द पावर टू थिंक. इट ऑल्सो प्रोवाइड्स द अपॉर्चुनिटी फॉर एक्सप्रेसिंग अवर थॉट्स एंड फीलिंग्स. हमें कौन सा मौका मिलता है, कौन सा चांस मिलता है एक्सप्रेशन का? व्हाट? थॉट्स एंड फीलिंग्स, यानी विचार और भावना. द डेवलपमेंट ऑफ आवर आर्टिस्टिक एंड अदर टैलेंट्स आर ऑल्सो टेकन प्लेस इन सोसाइटी. हमें जो टैलेंट है तो वो टैलेंट्स को भी सोसाइटी में चालना मिलती है. सिंगर्स, म्यूजिशियंस, आर्टिस्ट, साइंटिस्ट, एडवेंचरर्स, सोशल वर्कर्स कैन ऑल डेवलप देयर क्वालिटीज फर्दर बिकॉज ऑफ द बैकिंग एंड एनकरेजमेंट ऑफ सोसाइटी. सोसाइटी का अगर सपोर्ट हो और एनकरेजमेंट हो तो हमें जो कैपेबिलिटी है वो सामने आती है ना. दिस एनकरेजमेंट इज वेरी इंपॉर्टेंट. वट इज मीन बाय सोसाइटी? Let us see. Society includes all people, men, women, grown-ups, and old people, young children. Our families are a part of the society. All these are included in society. Society also includes different groups, institutions, and organizations. और society में इसका समावेश होता है groups, institution यानी संस्था, organization. Okay. The interrelationships and interactions between the people, their dependence on one another and sharing also form a part of society. देखो क्या कहा है, the interrelationships लोगों का आपसी सहसंबंध and interaction between the people, लोगों का एक दूसरे के साथ होने वाला लेन देन, their dependence on one another, their dependency and sharing, share करना. Also form a part of society. This is also part of society. Society is not simply a mob or crowd of people. Society means what? Sirf mob, ikattha log jama ho gaye, that means not society. A society is formed when people come together to achieve certain common objectives. Society kaise form hoti hai? When people mark this, people come together, log ikattha jama hote hai, kya kis liye? To achieve certain common objective. Now, in order to fulfill needs like food, clothing, shelter and security, the society has to create a permanent system. Society ne kya create ki hai? Permanent system create ki hai. Without such a system, the day to day affairs of the society cannot be carried on. Hamare roz ke jo kaam kaaj hai wo bhi hum acche se nahi kar sakte wo system ke siwa. A system is essential for the continued existence of the society. System kya hai? Bahut hi important hai. Kiske liye? हमारी जो सोसाइटी का जो अस्तित्व है वो कायम बना रहे उसके लिए. फॉर एग्जाम्पल, जब हम बस के लिए क्यू में खड़े होते हैं, लाइन में खड़े होते हैं, तो वो हमने वैसे ही बस में भी चढ़ना चाहिए, नहीं तो बस आई एकदम से दौड़ के आ गए, भीड़ कर रहे, ऐसा नहीं होना चाहिए, है ना. उसकी भी एक सिस्टम होनी चाहिए. अपना नंबर आएगा तभी हमने लाइन में ही जाना चाहिए, राइट, नहीं तो बीच में घुस रहे वैसा नहीं चाहिए. ओके. फॉर एग्जाम्पल, उन्होंने एक एग्जाम्पल दिया है, एग्रीकल्चर इज एसेंशियल टू फुलफिल द नीड्स फॉर फूड. यस, एग्रीकल्चर यानी फार्मिंग, खेती बाड़ी, उससे हमारी जरूरतें पूरी होती है अन्न की. वेरियस इंस्टीट्यूशन मस्ट बी क्रिएटेड टू परफॉर्म ऑल द फंक्शंस रिलेटेड टू एग्रीकल्चर. बहुत सारी संस्थाएं आगे आई है ये काम करने के लिए. ओके.
Therefore, a vast system needs to be created which includes factories to manufacture tools and equipment used for farming, banks to provide loans to the farmers, a market for the good produce, etc. The existence of many such systems make a society stable. See, what they said, they gave us an example of agriculture. Okay, what they said, agriculture is essential to fulfill the need for food. वो हमारी अन्न की जरूरत है, किससे पूरी होती है? Agriculture से. Various institutions must be created to perform all the functions related to agriculture. यानी ये agriculture का काम करने के लिए बहुत सारी संस्थाएं का creation important है. Therefore, a vast system needs to be created which includes factories to manufacture tools and equipments used for farming. यानी ये सारी जो यानी agriculture के लिए जो भी कुछ लगता है ना वो उन तक पहुंचना चाहिए, है ना. And equipment used for farming, banks ने loan भी देना चाहिए, उनको equipments भी मिलने चाहिए जो उनको खेती बाड़ी के काम के है, tools equipments, है ना. और उनको और क्या चाहिए, उनको मार्केट भी मिलना चाहिए, अ मार्केट फॉर द गुड्स प्रोड्यूस, यानी उन्होंने जो गुड्स प्रोड्यूस किए हैं तो वो बेचने के लिए उनको मार्केट भी अवेलेबल होना चाहिए. द एग्जिस्टेंस ऑफ मेनी सच सिस्टम्स मेक अ सोसाइटी स्टेबल. अगर ऐसी अगर सिस्टम आती है तो ही हमारा समाज क्या होगा, स्थिर होगा, स्टेबल रहेगा. In the next chapter, we shall learn about the diversity in the Indian society. In the next chapter, we will learn about diversity in the Indian society. Okay. Now, let us see. Do you know? See, all human beings are equal by birth. सारे human beings क्या होते हैं? Birth से by birth equal होते हैं, है ना? They have the same status as human being. So, as a human being, his status is different. According to the Constitution of India, all are equal before the law. सब law के समान कायदे की नजर में क्या है? Equal है. The Constitution guarantees the equality of opportunity. और इसलिए Constitution ने क्या ली है? Guarantee ली है. सबको समान संधि मिलेगी. We can each make progress using our education, capabilities and skills. हम क्या कर सकते हैं? Progress कर सकते हैं. कैसे? By using our education, यानी अच्छी शिक्षा प्राप्त करके, capability यानी हमें जो क्षमता है उसका यूज करके, and skill यानी कौशल, हमें जो कौशल है उसका यूज करके हम क्या कर सकते हैं? प्रोग्रेस कर सकते हैं, राइट. हाँ, try this is your homework. See page number 60 में है, देखो. Try this. Make a list of all the different things we need every day. क्या क्या उन्होंने एक list बनाओ जिसकी हमें day to day life में जरूरत पड़ती है. Who are the people who make these things and help to bring them you? ऐसे कौन से लोग हैं जो ये सारी चीजें हमें provide करते हैं? हम क्या करना है आपको? List करा बनानी है. Who are the people who make these things and help to bring them to you? Find out the answer in relation to at least 5 things you use daily. यानी 5 things जो आप यूज करते हैं डेली उसके नाम लिखते हैं, और वो थिंग्स आपको कौन प्रोवाइड करता है. जैसे फॉर एग्जाम्पल मिल्कमैन, है ना. इस तरह से आपको लिखना है. ओके, फाइन. नाउ हियर अवर चैप्टर इज ओवर एंड वी विल मीट इन द नेक्स्ट पीरियड. इन द नेक्स्ट पीरियड वी विल डिस्कस अबाउट द क्वेश्चन आंसर्स एंड रिमेनिंग एक्सरसाइज. ओके. Bye-bye.